तो मेरी जो इस कविता, ये कविता है, इसका शीर्षक है तुम याद आती हो, बहुत याद आती हो। मैंने ये कविता तकरीबन 5 साल पहले लिखी थी, जब मैं ऑफिस जाया करती थी तो स्टेशन के बाहर एक वृद्ध जोड़ा बैठा रहता था, तकरीबन 80-85 साल के रहे होंगे उन्होंने। एक दिन अचानक उनमें से जो उनकी जो बेबी थी, जो उनकी साथी थी अंकल की, वो अचानक एक दिन नहीं दिखाई दी, 2 दिन नहीं दिखाई दी, 3 दिन नहीं दिखाई दी। तो मुझे लगा कि पता नहीं क्या हो गया, ये अकेले क्यों बैठे रहते हैं। तो अचानक एक दिन पता चला कि जो उनकी साथी थी, जो उनकी हम सफर थी जिंदगी की, वो नहीं रही थी। वो अकेले बैठे रहते थे, जिन्हें आंखों से दिखाई भी नहीं देता था। तो मैं उनसे बात तो नहीं कर पाई, पर हाँ, कहीं ना कहीं उनकी मनोदशा देखकर मैंने ये कविता लिखने की कोशिश की थी, जो कि इस प्रकार है। जब बाएं मुड़ता हूँ तो बाजू में फटा हुआ चटाई का टुकड़ा तुम्हारे होने का एहसास दिलाता है। जब बाएं मुड़ता हूँ तो बाजू में पड़ा वो फटा हुआ चटाई का टुकड़ा तुम्हारे होने का एहसास दिलाता है। तुम सफेद बूटी की साड़ी पहने हुए, हरे रंग का शॉल तुम्हारे कंधे पर है। तुम सफेद बूटी की साड़ी पहने हुए, हरे रंग का शॉल तुम्हारे कंधे पर है। तुम्हारा वो सांवला रंग जो शाम की आगनी करता है, तुम्हारा वो सांवला रंग जो शाम की आगनी करता है, मेरी आंखों की तपिश को सुकून पहुंचाता है। तुम याद आती हो और बहुत याद आती हो। देखो ना, उम्र की वजह से झुक गया हूं, एक लाठी को अब मैंने अपना शागिर्द बना लिया है। देखो ना, उम्र की वजह से झुक गया हूँ, एक लाठी को मैंने अब अपना शागिर्द बना लिया है। ये हमेशा मेरे साथ रहती है। जब तुम थी तो मेरा हाथ थाम लिया करती थी, जब तुम थी तो मेरा हाथ थाम लिया करती थी, उस गली तक ले जाया करती थी जो हमारा दिन भर का ठिकाना है, उस गली तक ले जाया करती थी जो हमारा दिन भर का ठिकाना है। ठिकाना अब भी वही है मेरा, ठिकाना अब भी वही है मेरा। फर्क सिर्फ इतना है कि अब मैं यहाँ अकेला बैठा हूँ, फर्क सिर्फ इतना है कि अब मैं यहाँ अकेला बैठा हूँ। मैं जब भी मुट्ठी खोलता हूँ तुम उसमें सिमट आती हो, तुम याद आती हो और बहुत याद आती हो। मुझ में और तुम में वही ताल्लुक है जो रिश्ता साज और मिजराब में होता है। मुझ में और तुझ में ताल्लुक वही है जो रिश्ता साज और मिजराब में होता है। मैंने तुमसे वादा किया था ना, ताउम्र तुमसे ख्वाबों में मिलूंगा। तुम आज भी मेरी आंखों का हिस्सा हो। ये फिर चाहे थोड़ी सी कमजोर क्यों ना पड़ गई हूँ। आजकल फिजाओं में शरर तक उड़ते हैं, जमीन पर दूर तलक चांदी बिछी होती है। मैं उफुक पर तुम्हारा इंतजार करता हूँ, जहां तुम चांदी की बाजे पहनकर मुझसे मिलने आते हो। तुम याद आती हो और बहुत याद आती हो। तुम जानती हो कल चलते हुए ये लाठी का टुकड़ा धोखा दे गया था। अचानक बीच रास्ते में इसने साथ छोड़ दिया। घुटने से खून भी झांकने लगा था। लोग आकर मुझे सहारा तो दे रहे थे, लेकिन उस धुंधलके में मेरी कमजोर आंखें तुम्हें तलाश रही थी। मैं जानता हूँ
मैं जानता हूँ तुम नहीं आओगी, मैं जानता हूँ तुम नहीं आओगी, लेकिन फिर भी हर बार गिरने पर मुझे तुम संभाल जाती हो, तुम याद आती हो और बहुत याद आती हो, तुम याद आती हो और बहुत